म्हणून तुम्ही माझ्याशी माझ्याशी चर्चा करता आणि मला प्रश्न विचारता पाडापाडीचा खेळ अंतर्गत झालेलाच आहे तो त्यांचा अंतर्गत प्रश्न आहे आमची लढाई भारतीय जनता पक्षाबरोबरच होती आणि आम्ही भारतीय जनता पक्षाचा पराभव करतो सर मुख्यमंत्रीने आपण नोटीस मजाही आयला जो सरकार संविधान के खिलाफ बने घटना पाई है सरकार बोलता है मुझे कानूनी तरीके से बनी जो सरकार भ्रष्टाचार की दलदल से सामने ऊपर उप, आई है भ्रष्टाचार की एक आधार पर बनी है उस सरकार का मुख्यमंत्री गैर कानूनी मुख्यमंत्री हमें कहता है हमें नोटिस भेजता है कि हमने भ्रष्टाचार का आरोप किया महाराष्ट्र के चुनाव में इन लोगों ने पैसा ही पैसा पैसों का बारिश दुआधात मैंने ट्वीट किया है फ़ोटो के साथ हेलीकॉप्टर से किस प्रकार से पैसा उतर रहा है हाँ खोके खोके लेकर ये लोग हमें नोटिस भेजेंगे जाइए ना कोर्ट में मुकदमा दायर करना हमारे खिलाफ है तो कर सकते हैं हम इंतज़ार करते हैं कि आप कोर्ट में जाइए चार जून के बाद बहुत मज़ा आने वाला है इतना ही कहूँगा हम डरने वाले लोग नहीं है इस देश में सच बोलने वाले के खिलाफ एक मुकदमा चलता है एफ आई लॉज होती है या हमारे जैसे लोगों को जेल में डाला जाता है अब केजरीवाल जेल में जा रहे हैं वापस हम जेल में जाकर आ गए सच बोले इसलिए हम डरने वाले नहीं निवणूक आयोग आला हताशी पकड़ू या सेलिब्रिटीने मुख्य प्रधानमंत्र्यांसह सो, आपल्या सोयीच्या तारखा निवडणुकीसाठी घेतल्या त्या प्रधानमंत्री आहे प्रधानमंत्र्यांनी शेवटच्या टप्प्यात स्वतःचं मतदान ठेवून घेतलं एका सांगायची गरज नाही सेलिब्रिटी सगळे निवडणूक आयोग हा जनतेची सोय बघत नाही तर राजकारणातल्या सेलिब्रिटींची सोय बघते हे सत्य आहे मोदी ध्यानीमध्ये लागले कन्याकुमारीला वो हो हो सत्तावीस कॅमेरे लागले आहेत ध्यानमग्न माणूस जो असतो तो कॅमेऱ्याकडे बघत नाही आणि सगळ्या अँगलने टी व्ही समोर येत नाही ते सत्तावीस कॅमेऱ्यांच्या मदतीनं बरं का म्हणून सत्तावीस कॅमेरे त्यांचे के शिष्य आहेत या ध्यानमग्न पुरुषाचे सब अँगल का असे भी देखो का असे बी देखो उनका कान भी आहार आहे कानिहार आहे कान का रहा अँगल चारों दिशा चारो एंगल लगाकर कैमरे लगाकर एक आदमी ध्यानस्थ बैठा है, ये हमारी योग साधना का अपमान है, म्हणालात की कुंभकर्ण ना ते त्या कुंभकर्णाला जागा करू आम्ही चार जून नंतर ने कहा है कि राहुल गांधी मेरी पहली चॉइस है प्रधानमंत्री के लिए और अगर इंडिया अलायंस जीतता है तो इंडिया अलायंस जीतता है तो नहीं इंडिया अलायंस जीत रहा है चार जून को बारह बजे के बाद आपको पता चलेगा इंडिया अलायंस जीत रहा है प्रधानमंत्री इंडिया अलायंस का होगा जैसे खड़गे जी ने कहा है कि उनकी चॉइस राहुल गांधी जी है और मैं ये कहूँगा पूरे देश की चॉइस राहुल गांधी जी हम सब राहुल गांधी जी के साथ खड़े हैं राहुल गांधी ने पूरे देश में जिस तरह से मेहनत की है आ? जिस तरह से उनकी धजिया उड़ाई है पूरे चुनाव में और देश ने स्वीकार किया है कि राहुल गांधी देश का नेतृत्व तो कर सकते कन्याकुमारी ये मेडिटेशन नहीं है ये एक बहुत बड़ा ड्रामा चल रहा है छत्तीस घंटे का सत्तावीस कैमरे हैं टीवी के हर एंगल से प्रधानमंत्री आपको आज देख सकते हैं जो पार्ट आपको देखना है इस ध्यानस्थ व्यक्ति का आप देख सकते हैं कैमरे के एंगल से कोई भी पार्ट उनके शरीर का आप देख सकते हैं बाल से लेकर नाखून तक सब जगह पर कैमरे लगे हैं जिनको ध्यान करना है ऋषि मुनि तपस्वी रामायण महाभारत पुराण काल में ध्यान करते थे तपस्या करते थे कैमरे नहीं उनके, कोई उनके आसपास न घूमता था ना सिक्योरिटी तीन हजार सिक्योरिटी बंद तीन हज़ार पूरा एरिया बंद कर दिया है वहाँ की दुकानें वहाँ के रास्ते, वहाँ का ट्रांसपोर्ट पूरा बंद कर दिया है ये ध्यान धारणा है बस अपने ऊपर फोकस लगाओ और बनारस के लोगों मुझे वोट दीजिए ये प्रचार है चुनाव आयोग ये सब देख रहा है लेकिन चुनाव आयोग का ये अंधा कानून ने है करने तो दो तो ना मोदी जी का कंप्लेन करो वो सत्तावी जो कैमरे लगाए हैं ना और पूरा टीवी पे चल रहा है तो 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 ना उसका कंप्लेन करिए जो पैसा पूरे महाराष्ट्र में लोग बांट रहे थे उनका कंप्लेट करो ये क्या कंप्लीट करेंगे चार दिन के बाद देखेंट पोलिट पोल कोई को को पोल को नहीं होगा न ओपिनियन पोल से हुआ है न एग्जिट पोल से होगा हम भी देख लेंगे हमारी तरफ से अनिल देसाई जा रहे हैं और आज की मीटिंग में शिवसेना शामिल होगी हमारी तरफ से पार्टी के सांसद नेता हमारे सहयोगी अनिल देसाई जी आज की मीटिंग अटेंड करेंगे देखिए पवार साहब का भी मुझे पता नहीं मैं अभी अभी आया हूँ लेकिन एनसीपी की तरफ से भी कोई वरिष्ठ नेता जरूर जाए पूना कार वा, एक्सीडेंट वाले मामले में पालक मंत्री हैं अजीत पवार उनकी भूमिकाओं के सवाल उठाए जा रहे हैं बहुत ही रहस्यमय और बहुत ही संशयास्पद है ये बिल्डर और उनके फैमिली को बचाने के लिए जिस तरह से यंत्रणा का दुरुपयोग किया है यही सरकार की नीयत है मुख्यमंत्री गृहमंत्री गार्डियन मिनिस्टर कुनाके, के वहाँ के लोकल एम एल ससुन का पूरा स्टाफ एक अपराधी को बचाने के लिए जो जिस तरह से काम को लगे थे लेकिन मैं वहाँ के विधायक रविंद्र धंगेकर का आभारी हूँ उसने पूरा ये विषय को एक्सपोज किया जनता के सामने लाया हम उनके साथ लढाईसाठी पुण्यामध्ये जो अभ्यास अनेक नाही सरकार आलं मुख्यमंत्री गृहमंत्री पालकमंत्री म्हणजे एकनाथ शिंदे देवेंद्र फडणवीस अजित पवार उद्योगमंत्री स्थानिक आमदार कोण टिंगरे फिंगरे झिंगरे हे सगळे एका अपराधाला ज्याने दोन खून केले बरं रस्त्यावर दारू पिऊन त्याला वाचवण्यासाठी कशा पद्धतीने यंत्रणा राबवण्यात आली कोटी पुरावे तयार करण्याचा प्रयत्न झाला दबाव आणले गेले धमक्या दिल्या गेल्या तर मला असं वाटतं हे सगळं आता लोकांसमोर आलेलं आहे पुण्यातले आमदार रवींद्र झनगेकर यांचे आभार मानले पाहिजेत त्यांनी जो संघर्ष केला हे प्रकरण चवाट्यावर आणण्यासाठी ते अत्यंत कौतुकास्पद आहे